एक खूबसूरत बाग में दो नन्हे दोस्त खुशी से खेल रहे थे। धूप चमक रही थी, फूल खिले हुए थे और हवा में हल्की सी मिठास थी। अचानक उनके पास एक छोटी सी चिड़िया गिर पड़ी। वो कमजोर सी लग रही थी। दोनों बच्चे थोड़े घबरा गए। फिर एक ने धीरे से कहा, इसको मदद चाहिए। उन्होंने प्यार से चिड़िया को उठाया, उसे थोड़ा सा पानी दिया और उसके पंखों को सीधा करने लगे। चिड़िया ने हल्की सी चोंच खोली, जैसे शुक्रिया अदा कर रही हो। फिर बच्चे उसे लेकर पेड़ के पास गए, जहां उसका घोंसला था। जब चिड़िया अपने घर पहुंची, उसके माँ बाप खुशी से उसके इर्द गिर्द उड़ने लगे। बच्चों के चेहरों पर मुस्कान आ गई। वो हाथ पकड़कर आगे बढ़ गए और ऊपर आसमान में परिंदों को उड़ता देखकर महसूस हुआ, जो मदद करता है वही सच्चा हीरो होता है।